आज मैं लाया हूँ आपके सामने MI रिपेयर कैसे करते हैं। इस फ़ोन का जो MI है वो सेम है और इसको हम रिपेयर कैसे करेंगे विदाउट PC ओनली फ़ोन। पहले इसका IMEI हम चेक कर लेते हैं। ये हमने IMEI चेक करा और आप देखो इसका जो IMEI है ये अभी दिखाता हूँ। क्या हो रहा है यार, ये देखो इसका IMEI ये करप्ट आ रहा है, यानी सही नहीं है। अब हम इसको रिपेयर करेंगे वो भी फ़ोन से ही। पहले हम अब इसमें मेन्यू में जाएंगे और उसमें MTK इंजीनियर मोड डाउनलोड करेंगे, जो कि मैंने पहले ही करा हुआ है। यहाँ जाकर MTK सेटिंग में जाना है। MTK सेटिंग में जाने के बाद आपको CTC इंफॉर्मेशन में जाना है। इसके बाद रेडियो इन्फॉर्मेशन में जाकर और IMEI रिपेयर जो है इसका इसमें जाना है। और आप इसमें देख सकते, इसमें तो ठीक है, पर जो दूसरा वाला है हम उससे रिपेयर करते हैं। ये आपका SIM1 ये सही नहीं है, तो हमें अब इसमें IMEI नंबर डालना है दूसरा। ये मैंने IMEI में इसमें नंबर डाल दिया है और आप इसको देखो, आप इसको यहाँ पे जाकर स्पेस देके जब इसको आपको ओके करना है।